गाड़ी है स्कॉर्पियो XUV 500 2012 मॉडल। जैसा देख सकते हैं आप। इसमें क्या हुआ था कि देखिए गाड़ी में चूहा जाने के बाद से तार काट दिया था, तो वायरिंग फ्रेश कर दिया गया और इस साइड भी है आपका, चारों तरफ वायरिंग वगैरह का प्रॉब्लम था जिसे सेट कर दिया गया है। बट अभी गाड़ी जैसे ही यहाँ से इग्निशन ऑन होता है, इग्निशन ऑन होने के बाद देखिए ये मीटर में क्या कंडीशन है। ये चेक लाइट ब्लिंक कर रहा है, क्योंकि गाड़ी चालू नहीं हुई तो सेल्फ मारी गई होगी, जिस वजह से ये लॉक्ड कंडीशन में चला गया है। अब गाड़ी की वायरिंग और सब ओके है, बट गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। आपको सेल्फ मार के दिखा रहा है, सेल्फ ले रहा है बट स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम है इसका, इसको सॉल्व करेंगे हम अपने लॉन्च का जो स्कैनर है उससे, जिसका कनेक्टर हमने लगा दिया है। इसमें लाइन आ रहा है ये, और ये हमारा स्कैनर है। और आपको दिखाते हैं इसमें पहले फॉल्ट कोड क्या आ रहा है और उसको कैसे सही करेंगे। तो सबसे पहले स्कैन प्लस पे क्लिक करना है आपको। यहाँ से लोकल डायग्नोसिस में आपको जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ACN में जाना है। यहाँ से नीचे जाएंगे, महिंद्रा इंडिया, ओके। ये मैकेनिकल की वाली चाबी है इसमें। इससे पहले मैंने आपको वीडियो बनाया हुआ था जो सेम कंडीशन में था, बट वो पुश बटन था। तो अभी यहाँ पे व्हीकल सिलेक्शन में जाएंगे, पैसेंजर व्हीकल ये हमारा। यहाँ से XUV 500 पे क्लिक करेंगे और हेल्थ रिपोर्ट निकालेंगे इसका। और ये हेल्थ रिपोर्ट में पता चलेगा आपको कि कहाँ पे क्या क्या कितने फॉल्ट है। क्योंकि इसकी वायरिंग वगैरह बहुत इशू था, वायरिंग चूहा काटा था, जिसके वजह से इतने सारे फॉल्ट आ गए। और आपका गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा तो अगर आप सेल्फ रिपीटेडली मारोगे तो गाड़ी लॉक्ड हो जाएगी। और ख़ासकर इसका जो इमलाइजर होता है MBFM के अंदर होता है, देखिए ये वाला जिसमें फॉल्ट्स आए हुए हैं इमलाइजर के, वो आपको दिखाएंगे ये 100% होने के बाद। तो ये पूरा प्रोसेस है इस गाड़ी को इस स्थिति से निकालने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। पहले डायग्नोस कीजिए फॉल्ट क्या है वो देखिए, और जो इसकी मेन फॉल्ट है वो इमोलाइज्ड कंडीशन वाली है, तो उसको कैसे सही करेंगे ये आपको इस वीडियो में बताने वाले हम। तो हमारा जैसे फॉल्ट का स्कैनिंग रिपोर्ट आएगा उसमें हम आपको ये भी बताएंगे कि कहाँ पे पता चला हमें कि कैसे ये गाड़ी लॉक्ड कंडीशन में है या नहीं। एक तो पहले हमें मीटर में आपको जो लाइट ब्लिंक कर रहा है उससे पता चलेगा। दूसरा यहाँ पे आप स्कैनर में स्कैनिंग करोगे तो आपको इमोलाइजर के फॉल्ट कोड आएंगे। तो ये हमारा 86% ऑलमोस्ट हो गया है। इसके बाद 93%। जैसे ही 100% होगा हमारे पास इसका फॉल्ट का रिपोर्ट आ जाएगा, जिसके अंदर हमें बताया जाएगा कि यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम है। और इस प्रॉब्लम को हम इस स्कैनर से जो लॉक्ड कंडीशन है उसको सॉल्व भी करेंगे। 100% हो गया। और ये आपको कुछ फॉल्ट्स जो है आप देख सकते हैं EMS में, IC में, MBFM में, एयरबैग वगैरह में, ये सारे फॉल्ट्स आ रहे हैं। मेनली जो हमारा काम रहेगा वो EMS में और MBFM में क्या फॉल्ट दिखा रहा है उस पर डिपेंड करता है। ये दोनों चीज़ें में आपको इमोलाइज्ड कंडीशन होने के बाद EMS में और MBFM में फॉल्ट कोड जनरेट होगा XUV 500 में, ठीक है। क्योंकि XUV 500 में आपका जो इमोलाइजर रहता है वो MBFM के अंदर ही रहता है, जहाँ से फॉल्ट कोड जनरेट होगा आपको इमोलाइजर का। या इमोलाइज होने के बाद या ECU लॉकडाउन, देखिए अभी आ गया। आप देख सकते हैं आप ECM के अंदर P183F और 1832 फेमस कोड इमोलाइजर नॉट प्रेजेंट इन व्हीकल, इमोलाइजर ऑथेंटिकेशन एरर। यही दो मेन चीज़ होता है जिसकी वजह से आपका गाड़ी लॉक्ड हो जाता है। बाकी आप इसमें जितने भी फॉल्ट है हमें इसे एक बार आपको MBFM में भी दिखा देते हैं। MBFM में क्या फॉल्ट आ रहा है। MBFM में देखिए फेमस कोड B0044 नो ECM चैलेंज, ECM ऑथेंटिकेशन फेल्ड। अब यहाँ से हमें क्लियर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे पहले। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का सारा फॉल्ट क्लियर हो गया। ECM में 3, MBFM में 1 बच रहा है। देखिए अब केवल इमोलाइजर के फॉल्ट है, ठीक है। इमोलाइजर क्या है, तीनों है, P183F, P1832, P183B। इसको रिपोर्ट बना लेंगे, यहाँ से ओके करेंगे, ओके करेंगे, सेव कर लेंगे। यहाँ से क्या करेंगे, बैक जाना है आपको, पूरी तरीके से बैक जाएंगे, वापस से बैक। अब जाना है इमोलाइजर में, यहाँ EMS ECU अनलॉक, ऑटो आइडेंटिफाई, अब यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। ECM अनलॉक सक्सेसफुली, ओके। अब आपको यहाँ से स्विच ऑफ करना है, थोड़ा देर वेट करना है। अब आपको जैसे 4-5 सेकंड बीतेगा, यहाँ से चाबी लगा के हमने ये ऑन किया। मीटर का कंडीशन देखिए,
अब ये जो ब्लिंक कर रहा था पहले वो चला गया। जब वापस स्विच ऑफ करते स्विच ऑन करते हैं, ये वाली लाइट ब्लिंक कर रही थी पहले, वो लाइट ब्लिंकिंग बंद हो गई। अब हम गाड़ी को न्यूट्रल किए हुए, गाड़ी को सेल्फ मारेंगे। देखिए हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई। यहाँ से स्कूटर देते हैं, सब खुला हुआ आगे। देखिए आरपीएम लोग आगे से हम आपको एक बार वापस से इसको स्विच ऑफ किए, फिर से लगाए, फिर से सेल्फ मारे, गाड़ी स्टार्ट हो गई। आपको आगे इंजन की तरफ से दिखा देते हैं कि हमारा गाड़ी स्टार्ट हो चुका है। इस तरीके से हमने जो हमारा स्कैनर था, ये लॉन्च का स्कैन प्लस एक्स का इस्तेमाल करके इस गाड़ी का जो हमारा प्रॉब्लम था ECM लॉक का उसे सॉल्व कर दिया है। सो थैंक यू फॉर वाचिंग, हैव अ नाइस डे। प्लीज़ लाइक एंड शेयर माय वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू, बाय बाय।